ये बात है उस दौर की जब हम पास रहा करते थे, तेरी गलियों से बेवजह गुजरा करते थे, एक दूसरे को देखकर खुश रहा करते थे। तेरा मेरे साथ में मंदिर जाना, एक दूसरे को मिलते ही चढ़ाना, तेरा शाम के 5 बजते ही सहेली के छत पर आना। मैं भी कहाँ पीछे था, पूरा दिन तेरी गली में बिताना। कभी मोबाइल की दुकान, कभी वो फौजी का मकान, कभी बनिए के यहाँ से सामान लाना। वो प्यार ही था शायद, अब भी है, पर डरते थे बोलने से। ना तुमने कुछ कहा और ना मैंने कोशिश भी की थी इजहार करने की, तुमसे दिल लगी नहीं तुम्हारी मांग भरने की। मुझे याद है पिताजी से डरती थी, इसलिए मुझसे प्यार इस बात पर नहीं अड़ती थी। तुम्हें देखने में अपनी छत पर चढ़ता था, वहाँ सबसे ऊंचाई पे हुआ करता था, खासकर ठंड में, जब तुम अपनी माँ के साथ धूप में आती थी और मैं 400 मीटर की दूरी से बिना दूरबीन के तुम्हें पहचान लेता था। वो ब्लैक और वाइट कलर का स्वेटर जो तुम्हें और मुझे भी पसंद था, शायद इसलिए मैंने भी लिया। बिछड़ने का भी दौर आया, तुम यहीं पर मैंने खुद को कहीं और पाया। फिर भी मिलने की आस थी, कई बार मिले भी, पर कभी मैं कभी तुम जल्दी में होते थे। फिर से मैं यहाँ हूँ, छत भी वही है, पर ये उतनी ऊंची नहीं रही। चारों तरफ एक पिंजरा नुमा दीवार खड़ी हो गई है जो तुम्हें देखने भी नहीं देती। डर डर के मैं छत पर चढ़ा, पर वो दृश्य असहनीय था, मानो किसी ने मेरे पंख काट दिए हों। फिर कभी छत पे जाने की सोची नहीं। मैं भी कहाँ कम था, हमारे गांव से सबसे ऊंचाई वाली इमारत पे जाकर थमता। यहाँ दूर दूर तक सब साफ साफ दिखता था। दोस्तों के लिए रोमांस था, पर मैं तुम्हारी छत पे ही नजरें गड़ाए था। उस दिन पता चला कि दीवारें मेरे घर की ही नहीं, तुम्हारे घर की भी छोटी हो गई हैं। पहरेदार दोनों के ही बढ़ गए हैं। वो नीम का पेड़ जो कभी छोटा होता था, अब बढ़ गया है। तुम्हें देखने का सारा रास्ता बंद कर गया है। मिलते रहने का इंतजार था, जैसे सूखे में पानी का इंतजार होता है। हाँ, फिर से वो दौर आया है, मैंने खुद को तेरे पास वाली छत पे पाया है। देख के मुझे पहली बार हैरान थी, मुझे लगता है मेरे जैसे ही कुछ दिनों से तुम भी परेशान थी। अब फिर से कहानी वहीं पहुंच चुकी है जहां सालों पहले थी। इस बार किसी से नहीं डरते हैं, चलो साथ चलने का वादा करते हैं।